क्या आप ऐसे खुलकर सांस ले सकते हैं? नहीं, नाक बंद रहती है, सर्दी जुकाम रहता है। 1 साल पहले मेरा भी यही हाल हुआ करता था। इस तरह खुलकर सांस लेना एक सपने के बराबर था। फिर गुरु कृपा से एक ऐसी चीज मिली जिससे हमेशा 24 घंटे खुलकर सांस ले सकता हूं। उसका नाम है जल नेति। अगर आपको भी ये दिक्कत रहती है तो जल नेति जरूर ट्राई करें। वैसे ये आसान क्रिया है, लेकिन शुरुआत में इसको किसी योग गुरु के सानिध्य में करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। मैंने इसका एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है जिसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर देता हूँ।